Our chapter is going on, and current lastly we already discussed about the process management, states of processes, PCB. Can you remember these points? Lakshya Deka Sarvancha, hello. What is PCB? Hello. What is PCB? Hello, what is PCB? Yes, PCB means process control block. And how many states in process state diagram? Hello. Hello, how many states in process state diagram? Do you remember the process states? There are total 5 states: new, ready, running, waiting and terminate. Yaad nahi aa raha hai kya? There are total 5 states: new, ready, running, waiting and terminate. Last time we already discussed these points. Hello, just reply me yes or no. Hello. Yes. In last lecture we already discussed about the chapter number 3. In chapter number 3, we started with the definition of process. In process, it is a runtime execution of program. And after that, I am also explaining the process state diagram. There are 5 states. Hello. Hello. Awaaz aa rahi hai sabhi ko clear? सभी को क्लियर आवाज आ रही है ना? यस, ओके. लास्ट टाइम वी ऑलरेडी स्टार्टेड विद द चैप्टर नंबर 3. फर्स्ट स्टार्टेड विद द डेफिनेशन ऑफ प्रोसेस. देन देयर इज अ प्रोसेस स्टेट डायग्राम. देयर आर 5 स्टेट्स: न्यू, रेडी, रनिंग, वेटिंग एंड टर्मिनेट. एंड आफ्टर दैट देयर इज अ प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक विच होल्ड्स द इन्फॉर्मेशन ऑफ एवरी प्रोसेस. इट इज अ यूनिक प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक विच इज असाइंड फॉर यूनिक प्रोसेस. ओके. And in process control block, there is a process ID, program counter, resources required, memory, and all these types of information is stored. And after the process, I also explained the inter-process communication. In last lecture, we discussed about the inter-process communication. In inter-process communication is only present between the cooperative processes. It is not for the independent process. There are 2 types of processes: independent process and cooperative process. Independent process means that the process is independent. The process need not require any output or input of other process. Then it is called as independent. So the process is executed itself. But if any one process wants some input, some output, or some resources shared with other process, then that time it is called as cooperative process. And in cooperative process, for the sharing of resources, for the sharing of memory, for the sharing of IO devices, there is a need of communication between the processes. And this need is possible, and this for the solution for this need is the inter-process communication. And for inter-process communication, there are 2 types of inter-process communication: shared memory and message passing system. Last time we also discuss about the direct and indirect communication. In direct communication, if you send and the receiver receives the message, then it is the direct communication. Indirect communication means that if you send a message on mail and after opening the mailbox, receiver gets that message, then it is called as indirect communication.
So these are the revision or the recall of the previous topics which we already discussed. Now we start with the today's lecture, and today as per the chapter number 3, the next point is the thread. Anyone know about thread? What is thread? Anyone know something about thread? Do you remember multi-threading, threading concept in Java? What is thread? First time word सुन रहे हो? Thread. ठीक है, पीपीटी स्टार्ट करते हैं. किसी को भी नहीं पता है थ्रेड? इट इज अ लाइट वेट प्रोसेस एंड द डेफिनेशन ऑफ थ्रेड इज दैट. आदित्य जस्ट स्टार्ट द प्रेजेंटेशन. प्रोसेस इज अ हेवी वेट एंड थ्रेड इज अ लाइट वेट. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हेवी वेट एंड लाइट वेट? आपको मैंने प्रोसेस का जब पीसीबी का डायग्राम ड्रॉ किया था, तो पीसीबी के डायग्राम में नंबर ऑफ इंफॉर्मेशन वो होल्ड करता है. प्रोसेस आईडी, रिसोर्सेस, रजिस्टर्स, मेमोरी लिमिट, अकाउंट इंफॉर्मेशन एंड मेनी मोर इज स्टोर्ड इन द प्रोसेस. बट व्हेन द कंसेप्ट ऑफ पीसीबी इज देयर, देन दैट टाइम व्हेन द कंसेप्ट ऑफ प्रोसेस इज थ्रेड इज देयर, then the thread contain only limited information. That's why it is lightweight. Heavy weight and lightweight का difference ये रहता है कि process को हमेशा heavy weight कहा जाता है. Heavy weight मतलब एक process को execute करने के लिए number of information stored की जाती है, hold की जाती है, like as resources, register, memory limit, accounting information and all. लेकिन एक thread run करने के लिए इतना information hold करने की जरूरत नहीं है, because thread is dependent on the process. वो थ्रेड जो रहता है वो प्रोसेस के ऊपर डिपेंड रहता है, और प्रोसेसेस के जो भी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी थ्रेड ने होल्ड किया है, उसी इंफॉर्मेशन को यूज करके थ्रेड अपना एग्जीक्यूशन स्टार्ट करता है. एक एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं थ्रेड का कंसेप्ट. सभी को एमएस वर्ड आता है ना? यस और नो? एमएस वर्ड में आप लोग जब डॉक्यूमेंट बनाते हो, तो डॉक्यूमेंट टाइप करते समय रिमेनिंग स्टूडेंट आप लोग भी रिप्लाई किया करो. वन साइड लर्निंग नहीं चाहिए मुझे. हाँ, सभी को समझ में आ रहा है? यस और नो? बीच बीच में आप कुछ क्वेश्चन, कुछ रिप्लाई तो भी दिया करो आप. एमएस वर्ड में जब हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, तो वो डॉक्यूमेंट टाइप करते समय क्या होता है कि जब आप अगर आपके टाइपिंग करते समय कोई स्पेलिंग मिस्टेक्स है, मतलब सपोज आपने कुछ टाइप किया और उसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक है, तो उसके नीचे एक रेड कलर का या ग्रीन कलर का, ग्रामेटिकल मिस्टेक है तो ग्रीन कलर का आता है, स्पेलिंग मिस्टेक है तो रेड कलर का उसके नीचे एक लाइन आता है. आपने ये नोट किया है कभी? एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट टाइप करते समय आता है, नोट किया है कि आप लोगों ने ऐसी लाइन आती है के नीचे? यस. तो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स, स्पेलिंग मिस्टेक्स, या फिर अगर कुछ वर्ड जो आप टाइप करते हो, कभी कभी आपको उसका सिनोनिम्स नहीं पता होता है, मतलब उसके रिलेटेड सिमिलर वर्ड आपको कुछ दूसरा लिखना है, तो उस टाइम पे हम क्या करते हैं, सिनोनिम्स पे जाते हैं और उस वर्ड को क्लिक करने के बाद वो वर्ड वहां पे आ जाता है. तो एमएस वर्ड जो है, एमएस वर्ड इट इज अ टोटल कंप्लीट वन प्रोसेस. यू कैन कंसिडर इट एज अ वन प्रोसेस. एंड टू शो द ग्रामेटिकल मिस्टेक, टू शो द स्पेलिंग रिलेटेड मिस्टेक्स, and again to show some synonyms related to the words. ये वाले जो छोटे छोटे points है, ये वाले जो activity है, ये जो activity है, spelling को check करना और spelling के suggestions देना, grammar को check करके grammar के related उसका error detect करना, तो ये वाले जो activity perform करता है, ये कौन करता है? Thread. मतलब एक एक मड़े वाले process के लिए छोटे छोटे activities perform करने के लिए threads बनाए जाते हैं. और उनका जो बेसिक आइडिया जो रहता है ना, उसका मतलब क्या रहता है कि एक बड़े वाले कंपोनेंट्स के लिए छोटे छोटे सब फंक्शंस परफॉर्म करना, और ये सब फंक्शन परफॉर्म करने के लिए उनको ज्यादा
जब वो रिसोर्सेस या मेमोरी इस टाइप की जो भी इंफॉर्मेशन लगती है वो ज्यादा थ्रेड को नहीं लगती है फिर. तो इसका मतलब क्या है कि व्हेन प्रोसेस इज अ बिगर साइज ऑफ अ कंपोनेंट और बिगर साइज ऑफ अ टास्क एंड दिस टास्क इज परफॉर्म बाय द स्मॉलर लेवल ऑफ सब फंक्शन और द एक्टिविटी एंड दिस एक्टिविटी इज परफॉर्म बाय द थ्रेड एंड फॉर दिस परफॉर्मिंग दिस एक्टिविटी थ्रेड रिक्वायर्ड मिनिमम अमाउंट ऑफ रिसोर्सेस एंड मिनिमम अमाउंट ऑफ मेमोरी मिनिमम अमाउंट ऑफ सर्विसेस. That's why it is called as lightweight process. So that's why the definition of thread is it is a lightweight process. तो अभी start करते हैं. The basic idea is that the several component in any complex system will perform particular sub function that contribute to overall function. जो मैंने अभी बताया वही कि word के document को बनाने के लिए बहुत सारे activities है लेकिन अलग अलग थ्रेड को अलग अलग एक्टिविटीज सब फंक्शन एलोकेट करके हम एक मेन प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हैं एंड ड्यू टू दैट वन प्रोसेस इज एग्जीक्यूटेड प्रॉपरली. नेक्स्ट अभी देखो प्रोसेसेस और थ्रेड क्या होते हैं और उनके बीच में क्या रिलेशन है. जैसे मैंने आपको अभी बताया थ्रेड इज अ हैवी वेट प्रोसेस सॉरी प्रोसेस इज अ हैवी वेट प्रोसेस एंड थ्रेड इज अ लाइट वेट प्रोसेस. दोनों भी प्रोसेस ही है लेकिन एक हेवी वेट है जो ज्यादा इंफॉर्मेशन होल्ड करता है और दूसरा लाइट वेट है जो कम इंफॉर्मेशन होल्ड करता है. ट्रेडिशनल प्रोसेसेस क्या थे वो रिसोर्स के ओनरशिप होल्ड करते थे. जैसे आपको पता है कि किसी भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना है तो उसको इनपुट आउटपुट डिवाइसेस लगते हैं. सी का प्रोग्राम अगर हमें रन करना है तो कंट्रोल F9 करने के बाद उस प्रोसेस के पास इनपुट मतलब कीबोर्ड का कंट्रोल होना चाहिए जहां से आप कुछ नंबर एंटर करोगे और एज वेल एज वहां पे क्या होना चाहिए आउटपुट डिवाइस जहां पे वो प्रोग्राम डिस्प्ले होगा आउटपुट डिस्प्ले होगा उसका कंट्रोल होना चाहिए. तो रिसोर्स की ओनरशिप होनी चाहिए मतलब इनपुट आउटपुट डिवाइस मेन मेमोरी में कुछ मेमोरी के रिलेटेड जो होगा वो एरिया ओनरशिप वो रिसोर्स होल्ड करता था थ्रेड सॉरी प्रोसेस. तो प्रोसेस इंक्लूड वर्चुअल एड्रेस स्पेस टू होल्ड द प्रोसेस इमेज और हर प्रोसेस क्या करता था अलग अलग मेमोरी स्पेस होल्ड करता था जहाँ पे उस प्रोसेस का इमेज रहता था. इमेज मतलब पीसीबी जो उसके रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन स्टोर करता था. और यहाँ पे ओएस का काम रहता था कि प्रिवेंट करना प्रोसेस से कि डायरेक्टली कोई भी रिसोर्सेस को वो एक्सेस ना कर पाए. नेक्स्ट इज द शेड्यूलिंग एंड एग्जीक्यूशन. फॉलो एन एग्जीक्यूशन पाथ दैट मे इंटरलीव विद अदर प्रोसेस. तो यहाँ पे सेकेंड प्रोसेस क्या करता है शेड्यूलिंग करता है. शेड्यूलिंग मैंने आपको शेड्यूलर डिस्पैचर बताया था डायग्राम में. शेड्यूलर आया था वहां पे शेड्यूलर डिस्पैचर. तो शेड्यूलर डिस्पैचर का मतलब क्या रहता है कि एक एक रेडी प्रोसेस को वहां से लेना और उसको रनिंग के लिए डालना. प्रोसेस स्टेट डायग्राम याद करो हमेशा. तो जब भी कोई प्रोसेस रेडी रहेगा देन टेक वन बाय वन प्रोसेस फ्रॉम द रेडी क्यू एंड पुट इट इन टू द एग्जीक्यूशन इन टू द रनिंग क्यू. देन normally process doing the two activities it hold the resources and second is scheduling of a processes. Next then multi-threading ये word आपने सुना होगा. तो multi-threading का मतलब क्या रहता है the ability of an OS to support multiple concurrent path of execution within a single process. multi-threading का मतलब क्या रहता है एक single process के अंदर अलग अलग थ्रेड्स जैसे एक एमएस वर्ड के डॉक्यूमेंट के अंदर स्पेलिंग चेकर का अलग थ्रेड ग्रामेटिकल मिस्टेक का अलग थ्रेड सिनोनिम्स डिटेक्ट करने का अलग थ्रेड. तो ये क्या रहता है कि एक सिंगल प्रोसेस के अंदर छोटे छोटे एक्टिविटीज या उसके जो स्मॉलर टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज या सब फंक्शन परफॉर्म होने के लिए जो कॉन्करेंटली मतलब एक दूसरे के साथ रन होते रहते हैं. देखो ग्रामेटिकल मिस्टेक और स्पेलिंग मिस्टेक ये सारा मतलब साइमल्टेनियसली रन होते रहते हैं. ऐसे नहीं कि पहले ये रन हो जाता है फिर वो रन होता है. तो एट ए टाइम मल्टीपल कॉन्करेंट थ्रेड्स एट ए टाइम रन होते हैं. तो मल्टीपल थ्रेड जब रन होते हैं तो उस कंसेप्ट को कहा जाता है मल्टी थ्रेडिंग. एंड द यूनिट ऑफ रिसोर्स ओनरशिप. और जैसे ही अगर किसी रिसोर्स को अगर आप होल्ड करते ओनर मतलब होल्ड करना ओनर बनना इट इज रेफर्ड टू एज ए प्रोसेस और टास्क. और प्रोसेस और टास्क के पास जब रिसोर्स हम असाइन करते हैं जब उसका वो ओनर हो जाता है
तो जैसे ही अगर किसी टास्क के लिए अगर हम रिसोर्स के पार्ट ओनरशिप असाइन करते हैं, तभी वो प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। जब तक उसके पास रिसोर्सेज नहीं होते, तब तक प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं होता है। मल्टी थ्रेडिंग समझ में आया क्या? मल्टी थ्रेडिंग मीन्स दैट मल्टीपल कॉन्करेंट पाथ्स ऑफ एग्जीक्यूशन, मतलब एट ए टाइम मल्टीपल थ्रेड्स अगर रन होते हैं। और ये एबिलिटी कौन प्रोवाइड करता है? ओएस। बिकॉज ऑफ ओएस मल्टीपल कॉन्करेंट पाथ्स ऑफ एग्जीक्यूशन इज डन एंड दिस इज डन विद इन अ सिंगल प्रोसेस। और एक ही सिंगल प्रोसेस के अंदर नंबर ऑफ थ्रेड्स एट ए टाइम रन होते रहते हैं। मल्टीपल मल्टीपल मीन्स मेनी एंड कॉन्करेंट एक दूसरे के साथ, तो उसे कहा जाता है मल्टी थ्रेडिंग। तो प्रोसेस का मतलब क्या रहता है? जो रिसोर्सेस को होल्ड करता है वो रहता है प्रोसेस, और जो एक एक करके उसको डिस्पैचिंग करता है, डिस्पैचिंग मतलब शेड्यूलर एंड डिस्पैचर इज सेम, तो उसे कहा जाता है थ्रेड। तो रिसोर्सेज जैसे ही आएगा तो उसमें से लिमिटेड रिसोर्सेस लेके अपना अपना एक्टिविटी पूरा करना, डिस्पैच करना, शेड्यूल करना, मतलब जो भी एक्टिविटी है वो परफॉर्म करना, तो उसे कहा जाता है थ्रेड, लाइट वेट प्रोसेस। नेक्स्ट, मल्टी थ्रेडिंग समझ में आ रहा है क्या? रिप्लाई, मल्टी थ्रेडिंग समझा? थ्रेड का फिर से एक और बार डेफिनेशन बताती हूँ। थ्रेड इज अ लाइट वेट प्रोसेस, थ्रेड इज अ लाइट वेट प्रोसेस एंड मल्टी थ्रेडिंग मीन्स दैट मल्टीपल कॉन्करेंट एग्जीक्यूशन ऑफ नंबर ऑफ थ्रेड्स एट ए टाइम, इट इज कॉल्ड एज मल्टी थ्रेडिंग। थ्रेड और मल्टी थ्रेडिंग कंसेप्ट क्लियर हुआ? और प्रोसेस क्या रहता है? प्रोस इज अ हेवी वेट, और प्रोसेस का डेफिनेशन भी अलग है। इट इज अ रन टाइम एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम जिसमें पीसीडी होता है जो नंबर ऑफ इंफॉर्मेशन को होल्ड करता है। कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट क्लियर हुआ? डेफिनेशन ठीक है। नाउ द नेक्स्ट इज द सिंगल थ्रेडेड। अभी देखो यहाँ पे दो टाइप के थ्रेड होते हैं, एक सिंगल थ्रेडेड होता है और दूसरा होता है मल्टी थ्रेडेड। सिंगल थ्रेड का मतलब क्या रहता है? अ सिंगल एग्जीक्यूशन पाथ पर प्रोसेस, मतलब एक प्रोसेस के अंदर सिर्फ एक ही थ्रेड अगर रन होगा तो उसको सिंगल थ्रेडेड अप्रोच कहा जाएगा। अभी सिंगल थ्रेडेड नॉर्मली क्या रहेगा कि जैसे आपने एमएस डॉस का एग्जांपल देखा है कि वहां पे यूनिटास्किंग है, एट ए टाइम एक एक ही टास्क रन होता है, तो ऐसे टास्क में नॉर्मली सिंगल थ्रेडेड वाला कंसेप्ट आता है। अ सिंगल एग्जीक्यूशन पाथ पर प्रोसेस इन विच द कंसेप्ट ऑफ थ्रेड इज नॉट रिकग्नाइज, इट इज रेफर्ड टू एज सिंगल थ्रेडेड अप्रोच एंड एमएस डॉस इज वन ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ सिंगल थ्रेडेड। अभी डायग्राम अगर आप देखोगे तो राइट साइड में एक डायग्राम दिया है कि वन प्रोसेस वन थ्रेड, एक प्रोसेस का अगर एक थ्रेड है या फिर मल्टीपल प्रोसेसेस है और मल्टीपल प्रोसेस के अंदर एक एक ही थ्रेड है, मतलब मल्टीपल मतलब एक से ज्यादा प्रोसेस एट ए टाइम रन हो रहे हैं लेकिन हर के पास एक एक ही प्रोसेस है, तो इसका मतलब क्या हो सकता है कि एक प्रोसेस के लिए एक ही थ्रेड है तो भी वो सिंगल थ्रेडेड आएगा। और मल्टीपल प्रोसेसेस कब रन होते हैं? व्हेन इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन इज देयर, जब एक दूसरे से डिपेंडेंट प्रोसेस रन होंगे और हर प्रोसेस के पास सिर्फ एक एक ही थ्रेड है तो उसे कहा जाएगा सिंगल थ्रेड। और ये जो थ्रेड है ना उसको थ्रेड का नोटेशन हमेशा डायग्राम में इसी तरह से ड्रॉ किया जाता है। नोटेशन उसके लिए यही यूज किया जाता है थ्रेड का। और अभी क्या है उसके राइट साइड में क्या है एक डायग्राम जहाँ पे मल्टी थ्रेडिंग है, एक ही प्रोसेस है लेकिन मल्टीपल थ्रेड से, वन प्रोसेस बट मल्टीपल थ्रेड, मल्टीपल प्रोसेस विथ मल्टीपल थ्रेड। तो राइट साइड वाला जो डायग्राम है वो मल्टी थ्रेडिंग का है और लेफ्ट साइड वाला जो डायग्राम है वो सिंगल थ्रेडिंग मतलब सिंगल थ्रेडेड का है। तो सिंगल थ्रेड में एक प्रोसेस एक ही थ्रेड होता है या फिर एक से ज्यादा प्रोसेस होते हैं लेकिन उसमें एक एक ही थ्रेड होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं अभी, दिस इज सिंगल थ्रेडेड में क्या रहेगा? सिंगल थ्रेडेड इज द एग्जाम्पल ऑफ एमएस डॉस एंड इन मल्टी थ्रेडिंग का डायग्राम अभी आपने देखा, तो मल्टी थ्रेडिंग अप्रोच कहाँ पे यूज होता है? मल्टी थ्रेडिंग जावा में मल्टी थ्रेडिंग कंसेप्ट था क्या?
जब एक प्रोसेस के अंदर मल्टीपल थ्रेड्स होंगे, यस, जब एक प्रोसेस के अंदर मल्टीपल थ्रेड्स होंगे तो उसे कहा जाता है मल्टी थ्रेडिंग। अभी आप लोगों का ऑपरेटिंग सिस्टम का कंसेप्ट और जावा का कंसेप्ट थोड़ा अलग है। जावा में आप क्या कर रहे हो, प्रोग्राम बनाते समय थ्रेड यूज कर रहे हो, लेकिन ये वाला जो कंसेप्ट है, ऑपरेटिंग सिस्टम का थ्रेड, तो थ्रेड का मतलब क्या रहता है, इट इज लाइट लाइट वेट प्रोसेस जो एक प्रोसेस के साथ साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट किया जाता है और रन होते जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, जावा रन टाइम एनवायरमेंट में वन प्रोसेस विद मल्टीपल थ्रेड प्रेजेंट रहते हैं, और सेम आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में भी मल्टी थ्रेडिंग रहता है, और यूनिक्स के कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है, रेड हैट, सन सोलरिस एंड ऑल, उन सभी ऑपरेटिंग सिस्टम में भी मल्टीटास्किंग को सपोर्ट करता है, इसलिए वहां पे मल्टी थ्रेडिंग वाला कंसेप्ट प्रेजेंट रहता है। ठीक है, व्हेन वन सिंगल प्रोसेस इज देयर बट नंबर ऑफ मल्टीपल थ्रेड्स आर देयर, देन इट इज कॉल्ड एज मल्टी थ्रेडिंग। सेम वे इन मल्टी थ्रेडिंग में एक से ज्यादा भी प्रोसेस हो सकते हैं और उसमें एक से ज्यादा भी थ्रेड्स हो सकते हैं, दिस कंसेप्ट इज कॉल्ड एज मल्टी थ्रेडेड। मीन्स देर आर टू टाइप्स ऑफ थ्रेडिंग, सिंगल थ्रेडेड एंड मल्टी थ्रेडेड अप्रोच। ओके, नेक्स्ट इन मल्टी थ्रेडेड एनवायरमेंट द प्रोसेस इज द यूनिट दैट ओन रिसोर्सेस एंड द यूनिट ऑफ प्रोटेक्शन। अभी आपने देखा कि प्रोसेस क्या करता है, रिसोर्सेस की ओनरशिप जब तक उस प्रोसेस के पास नहीं आती, ओनरशिप का मतलब क्या है, जब तक वो रिसोर्स प्रोसेस होल्ड नहीं करेगा, जब तक उसके पास इनपुट आउटपुट डिवाइसेस नहीं आएंगे, तब तक उस प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं होता है। मतलब ओनरशिप जब तक उसके पास नहीं आती है, प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं होता है, और प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं होगा तो थ्रेड भी उसके ऊपर डिपेंडेंट है, थ्रेड भी अपना आगे वाला एक्टिविटी स्टार्ट नहीं कर पाता। और यहाँ पे मेन रोल रहता है ओएस का, जो प्रोटेक्शन रखता है कि कोई भी प्रोसेस डायरेक्टली रिसोर्सेस इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को डायरेक्टली एक्सेस ना कर पाए, उनके बीच में सिस्टम कॉल होना चाहिए। जब प्रोसेस को कोई इनपुट आउटपुट डिवाइस चाहिए तो सबसे पहले उस प्रोसेस सिस्टम कॉल करेगा, फिर वो सिस्टम कॉल लेके ओएस उस डिवाइस को एप्रोप्रिएट डिवाइस को रिक्वेस्ट भेजेगा। देन एवरी प्रोसेसेस हैव सम वर्चुअल एड्रेस स्पेस दैट होल्ड द प्रोसेस इमेज। और आपको ये भी पता है कि हर प्रोसेस के लिए एक मेमोरी में एक इंफॉर्मेशन स्टोर किया जाता है जिसे पीसीबी कहते हैं, और वही जो पीसीबी जो रहता है उसी को यहाँ पे एक प्रोसेस इमेज कहा गया है वर्ड। तो प्रोसेस इमेज मीन्स पीसीबी। तो पीसीबी क्या करता है, उस प्रोसेस के रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन होल्ड करता है, तो वैसे ही उस होल्ड करने के लिए वहाँ पे हम उसको एक वर्चुअल एड्रेस असाइन करते हैं। और वो कब असाइन होता है, जब प्रोसेस का एक्चुअल एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है तब। तो प्रोटेक्टेड एक्सेस टू प्रोसेसर, अदर प्रोसेसेस, फाइल्स एंड आईओ रिसोर्सेज। और ये प्रोसेसेस जब भी रन होते हैं तो ओएस का काम रहता है कि प्रोटेक्शन रखना प्रोसेसेस के बीच में, फाइल्स के बीच में, आईओ रिसोर्सेस के बीच में, जो भी है उनको डायरेक्टली एक्सेस ना कर पाए। विद द हेल्प ऑफ सिस्टम कॉल ओनली दे कैन सेंड द रिक्वेस्ट, एंड आफ्टर सेंडिंग द रिक्वेस्ट एप्रोप्रिएट एक्शन विल बी टेकन बाय द एप्रोप्रिएट डिवाइस मैनेजमेंट, फाइल मैनेजमेंट और एनी अदर। नेक्स्ट, देखो जैसे आपने प्रोसेस का डायग्राम देखा था, प्रोसेस के डायग्राम में भी आपको प्रोसेस के स्टेट पता थे, न्यू, रेडी, रनिंग, वेटिंग, टर्मिनेट। वैसे ही थ्रेड के भी स्टेट्स होते हैं। ईच थ्रेड हैज एन एग्जीक्यूशन स्टेट। हर थ्रेड का एक रनिंग स्टेट होता है, रेडी स्टेट होता है, सेव थ्रेड कॉन्टेक्स्ट व्हेन नॉट रनिंग। जैसे आप बोलते हो ना पीसीबी, कि हर प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक जो होल्ड करता है प्रोसेस का इंफॉर्मेशन, वैसे ही जब थ्रेड रन होता है तो उसका इंफॉर्मेशन होल्ड करता है टीसीबी। हर थ्रेड के पास एक एग्जीक्यूशन स्टैक होता है जहाँ पे वो रजिस्टर की वैल्यू पुश और पॉप करके उसको अपडेट करते रहता है। सम पर थ्रेड स्टैटिक स्टोरेज फॉर लोकल वेरिएबल्स। और वैसे ही सम पर थ्रेड स्टैटिक स्टोरेज, स्टोरेज मतलब हर थ्रेड को स्टोर करने के लिए एक लोकल वेरिएबल्स के नाम देके उसमें वहां पे उस डेटा को स्टोर किया जाता है।
एंड एक्सेस टू द शेयर्ड मेमोरी एंड रिसोर्सेस. ऑल अभी क्या करता है, सेम वे वो मेमोरी को भी एक्सेस करता है, रिसोर्सेस को एक्सेस करता है. जब एक से ज्यादा थ्रेड्स रन होते हैं तो शेयरिंग में वर्क होता है. तो थ्रेड में क्या क्या होता है, थ्रेड न्यू सॉरी रनिंग या रेडी स्टेट में हो सकता है. उसका एक पीसीबी होता है, हर थ्रेड के पास एक एग्जीक्यूशन स्टैक होता है, हर थ्रेड के पास एक स्टैटिक स्टोरेज होता है फॉर जो भी उसके लोकल वेरिएबल्स है उसको स्टोर करने के लिए. स्टैटिक स्टोरेज और डायनामिक स्टोरेज का मतलब ये रहता है, स्टैटिक मतलब जिसकी मेमोरी का जो जो अलोकेट किया हुआ जो लोकेशन है वो हमेशा फिक्स रहता है. स्टैटिक मीन्स फिक्स एंड डायनामिक्स एवरी टाइम डिफरेंट मेमोरी लोकेशन इज अलोकेटेड, देन इट इज कॉल्ड एज डायनामिक मेमोरी अलोकेशन. बट फॉर एवरी थ्रेड देर इज अ फिक्स मेमोरी इज अलोकेटेड एंड दैट फिक्स मेमोरी एरिया वहीं पे वो अपने लोकल वेरिएबल्स को पुट करते हैं. एंड फॉर शेयरिंग ऑफ मेमोरी एंड रिसोर्स शेयरिंग इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन जैसे था प्रोसेस के बीच में वैसे ही थ्रेड के बीच में होता है. नेक्स्ट नाउ दिस वन इज द थ्रेड वर्सेस प्रोसेसेस. सिंगल थ्रेडेड एंड मल्टी थ्रेडेड. सिंगल थ्रेडेड प्रोसेस मॉडल क्या रहता है देखो अभी. सिंगल थ्रेडेड मतलब एक थ्रेड है जहां पे वो क्या क्या इंफॉर्मेशन स्टोर करता है. तो यहाँ पे सिंगल थ्रेडेड में प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक होता है, यूजर एड्रेस स्पेस जैसे आपने बोला वर्चुअल एड्रेस स्पेस वो एरिया होता है, और यूजर का स्टैक और कर्नल का स्टैक होता है. यूजर का स्टैक जो यूजर के लिए एलोकेटेड होता है, कर्नल स्टैक इट इज ओनली फॉर ओएस. जब आप कोई रिक्वेस्ट भेजोगे या फिर वेरिएबल्स में कोई वैल्यू होगा तो कर्नल स्टैक उसको पुश या पॉप करेगा. मल्टी थ्रेडिंग प्रोसेस मॉडल क्या होता है, अभी देखो इस डायग्राम में आपने अगर देखा होगा तो सिंगल थ्रेडेड में एक ही प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक था, यूजर एड्रेस स्पेस यूजर स्टैक एंड कर्नल स्टैक था. मल्टी थ्रेडेड में क्या रहता है, प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक पीसीबी एक ही रहता है कॉमन. देखो हर प्रोसेस का एक ही पीसीबी होता है तो पीसीबी एक ही रहेगा. एड्रेस स्पेस मतलब जो जहाँ पे वो प्रोसेस रन होगा वो भी फिक्स रहेगा, लेकिन हर थ्रेड के लिए अलग अलग यूजर स्टैक और कर्नल स्टैक होगा. फॉर एवरी थ्रेड देयर इज अ सेपरेट यूजर स्टैक एंड कर्नल स्टैक. ओके एंड फॉर एवरी थ्रेड देयर इज अ सेपरेट टीसीबी. टीसीबी का मतलब क्या है, थ्रेड कंट्रोल ब्लॉक विच होल्ड द इंफॉर्मेशन ऑफ अ थ्रेड. तो यहाँ पे हर थ्रेड के ऊपर वाला जो पार्ट है वो थ्रेड कंट्रोल ब्लॉक, थ्रेड कंट्रोल ब्लॉक, थ्रेड कंट्रोल ब्लॉक लिखा है. इसका मतलब क्या रहता है, जब मल्टीपल थ्रेड्स रन होंगे तो हर थ्रेड का एक यूनिक नंबर होगा जो होल्ड करेगा टीसीबी. हर थ्रेड के लिए एक यूजर एरिया और कर्नल का एरिया रहेगा जिसे यूजर स्टैक और कर्नल स्टैक कहा जाएगा. लेकिन हर थ्रेड का सेपरेट सेपरेट यूजर स्टैक कर्नल स्टैक होने के बाद भी उनका कॉमन एरिया क्या शेयर करे, वो प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक. प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक इज कॉमन बिकॉज फॉर एवरी प्रोसेस देर इज अ वन पीसीबी एंड फॉर वन प्रोसेस देर इज ओनली वन एड्रेस स्पेस. डायग्राम समझ में आया आप लोगों को, डायग्राम समझ में आ रहा है क्या? समझ में आ रहा है ना, फास्ट नहीं हो रहा है ना? ठीक है, तो ये है प्रोसेसेस और थ्रेड्स के बीच में. नेक्स्ट देखते हैं अभी, अभी थ्रेड के बेनिफिट्स क्या होते हैं. बेनिफिट्स मतलब एडवांटेजेस क्या रहेंगे या फिर उसके प्लस पॉइंट्स क्या है. तो सबसे पहला प्लस पॉइंट यही कि थ्रेड के वजह से इट टेक्स लेस टाइम टू क्रिएट अ न्यू थ्रेड देन अ प्रोसेस. अभी आपको ये पता है कि प्रोसेस इज अ हैवी वेट एंड थ्रेड इज अ लाइट वेट. तो थ्रेड अगर लाइट वेट है तो उसको क्रिएट करने का जो टाइम रहेगा एज कम्पेयर टू प्रोसेस वो कम रहेगा कि नहीं, बिकॉज उसको लिमिटेड रिसोर्सेस लगते हैं. और लिमिटेड रिसोर्सेस मेमोरी या फिर जो भी इंफॉर्मेशन है वो अगर कम लग रहा है तो उसको अलोकेशन करने में उसको रेडी करने में लिए इतना टाइम नहीं लगेगा जितना टाइम हमें प्रोसेस को रेडी करने के लिए लगता है. ठीक है, दैट्स व्हाई इट टेक लेस टाइम टू क्रिएट अ न्यू थ्रेड देन अ प्रोसेस. ऑल्सो इट टेक लेस टाइम टू टर्मिनेट अ थ्रेड देन अ प्रोसेस. अगर उसको शुरू होने के लिए कम टाइम लगता है तो उसको स्टॉप होने के लिए भी कम टाइम लगेगा. ज्यादा से ज्यादा रिसोर्सेस तो उसने अलोकेट किए नहीं होंगे,
तो जितने रिसोर्सेस एलोकेट किए होंगे या फिर मेमोरी यूज किया होगा उसको उसी टाइम पे फ्री करेगा, ज्यादा होल्ड किया नहीं रहेगा। तो जैसे क्रिएशन के लिए लेस टाइम है, वैसे टर्मिनेशन के लिए भी लेस टाइम लगता है। स्विचिंग बिटवीन टू थ्रेड टेक्स लेस टाइम देन स्विचिंग बिटवीन प्रोसेसेस। इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन या फिर स्विचिंग, मतलब एक डायग्राम बताया था मैंने कॉन्टेक्स्ट स्विच का। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग में क्या रहता है कि एक प्रोसेस स्टॉप होता है, फिर दूसरे प्रोसेस की तरफ कंट्रोल जाता है, दूसरे प्रोसेस का एग्जीक्यूशन होता है, फिर दूसरा प्रोसेस स्टॉप होके फिर से फर्स्ट प्रोसेस की तरफ जाता है। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का डायग्राम याद आ रहा है? डू यू रिमेम्बर कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग डायग्राम? द सेम वे द कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग डायग्राम में क्या रहता है कि स्विचिंग बिटवीन द थ्रू थ्रेड्स टेक्स लेस टाइम देन द स्विचिंग बिटवीन द प्रोसेसेस। तो प्रोसेस के बीच में स्विचिंग में जितना टाइम लगता है उतना टाइम थ्रेड के स्विचिंग में नहीं लगता है। एंड थ्रेड एनहांस द एफिशिएंसी इन कम्युनिकेशन, और इनकी वजह से, थ्रेड की वजह से कम्युनिकेशन में जो एफिशिएंसी है वो ज्यादा रहती है एज कम्पेयर टू प्रोसेसेस। ओके, दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ थ्रेड्स। नेक्स्ट, अभी थ्रेड कहाँ कहाँ पे यूज किए जाते हैं? थ्रेड यूज इन अ सिंगल यूजर सिस्टम, फोरग्राउंड एंड बैकग्राउंड वर्क। कुछ फोरग्राउंड पे जो, मतलब सामने जो आपको दिखाई देंगे वो वाले विजुअलाइज फोरग्राउंड वर्क के लिए, या फिर बैकग्राउंड साइड में जो वर्किंग चल रहा है उसके लिए थ्रेड आपको यूज करते हैं। और सिंक्रोनाइज प्रोसेसिंग, सिंक्रोनस एंड असिंक्रोनस में क्या डिफरेंस रहता है? सिंक्रोनस मतलब एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में अगर एग्जीक्यूशन होता है तो उसको सिंक्रोनस बोलते हैं, और असिंक्रोनस मतलब जो इंडिपेंडेंटली भी एग्जीक्यूट हो सकता है विदाउट डिपेंड ऑन अनदर प्रोसेस, अनदर थ्रेड। स्पीड ऑफ एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन की स्पीड बनाने के लिए भी हमें थ्रेड में एक प्रोसेस को नंबर ऑफ थ्रेड्स एलोकेट करते हैं। इसकी वजह से उस प्रोसेस का, उसका स्पीड का एग्जीक्यूशन भी बढ़ जाता है। एंड मॉड्यूलर अप्रोच, अभी देखो एमएस वर्ड में अगर एक ही थ्रेड को अगर हम सारे एक्टिविटीज असाइन कर देते हैं, स्पेलिंग चेक करना, ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक करना, सिनोनिम्स डिटेक्ट करना, तो एक ही के ऊपर अगर हम इतने सारे ऑपरेशन असाइन करेंगे तो उसका स्पीड ऑफ एग्जीक्यूशन कम हो जाता है प्रोसेस का। लेकिन वही अगर हम स्मॉलर एक्टिविटीज अलग अलग थ्रेड को अगर असाइन करेंगे तो वो मॉड्यूलर अप्रोच भी बनता है, और उनकी वजह से स्पीड ऑफ एग्जीक्यूशन भी बढ़ता है, और बैकग्राउंड फोरग्राउंड जो वर्किंग है वो भी साइमल्टेनियसली एट ए टाइम चलते रहता है। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया सभी को? नेक्स्ट, यस यहाँ तक समझ में आया सभी को? इन एन ओएस दैट सपोर्ट थ्रेड्स, शेड्यूलिंग डिस्पैचिंग इज डन ऑन अ थ्रेड बेसिस। मोस्ट ऑफ द स्टेट इंफॉर्मेशन डीलिंग विथ एग्जीक्यूशन इज मेंटेन इन थर्ड थ्रेड लेवल डेटा। अभी डायग्राम देखते हैं इसका। नेक्स्ट डायग्राम ऊपर करो। हाँ, ये देखो थ्रेड के तीन स्टेट्स होते हैं। थ्रेड में जैसे आपने देखा था ना डायग्राम में, वैसे ही थ्रेड के तीन स्टेट होते हैं, रनिंग, रेडिंग, रनिंग रेडी एंड ब्लॉक। मतलब सबसे पहले थ्रेड रेडी होता है, फिर वो रनिंग मतलब उसका एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है, और ब्लॉक मतलब उसके बाद वो स्टॉप हो जाता है। थ्रेड ऑपरेशन के वैसे ही रहते हैं। अभी जैसे रेडी करना है तो सबसे पहले थ्रेड को क्रिएट करना पड़ेगा, वैसे ही प्रोसेस को हम रेडी करना है तो सबसे पहले न्यू स्टेट था न्यू, और आपको पता है कि नया प्रोसेस क्रिएट करना है तो फोर्क कमांड बताया था। फोर्क कमांड इज यूज इन यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। तो वैसे ही जब आपको नया थ्रेड क्रिएट करना है तो स्पॉन, स्पॉन कमांड इज यूज फॉर क्रिएशन ऑफ अ न्यू थ्रेड। देन द प्रोसेस इज रनिंग एंड आफ्टर दैट प्रोसेस विल आफ्टर दैट द थ्रेड विल फिनिश इट्स एग्जीक्यूशन। तो फिनिश रहेगा, कंप्लीट हो जाएगा, या फिर ब्लॉक मतलब उसको ब्लॉक कब करते हैं हम, जब उसके आईओ डिवाइसेस से रिलेटेड अगर कोई एक्टिविटी रह जाता है तो हम वेटिंग में डालते हैं ना, तो उसको ब्लॉक करते हैं, तब तक उतने टाइम तक स्टॉप करते हैं। तो ब्लॉक एंड अनब्लॉक, आईओ डिवाइस का एग्जीक्यूशन का इवेंट कंप्लीट हुआ तो उसको अनब्लॉक करना। तो थ्रेड के ऑपरेशंस क्या रहते हैं? सबसे पहले थ्रेड को क्रिएट करना, थ्रेड को बीच में ब्लॉक करना, थ्रेड को बीच में अनब्लॉक करना, और थ्रेड का अगर एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाए तो उसको फिनिश करना। दीज आर द ऑपरेशन ऑफ अ थ्रेड। नेक्स्ट नेक्स्ट
a key issue with the with thread is whether or not they can be scheduled independently of the process. अभी क्या है कि थ्रेड का एग्जीक्यूशन जो है वो प्रोसेस से अलग हो सकता है क्या? और इट इज पॉसिबल टू ब्लॉक वन थ्रेड इन अ प्रोसेस विदाउट ब्लॉकिंग द एंटायर प्रोसेस, और हम प्रोसेस में से कुछ थ्रेड को ब्लॉक कर सकते हैं क्या? इफ नॉट देन मच ऑफ द फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ थ्रेड इज लॉस्ट। इसका मतलब क्या है कि थ्रेड क्या रहता है, प्रोसेस का एग्जीक्यूशन चल रहा है और बीच में अगर आपको किसी थ्रेड को ब्लॉक करना है, स्टॉप करना है, तो वो पॉसिबल है। पॉसिबल मतलब प्रोसेस का एक्चुअल एग्जीक्यूशन चलते रहेगा और जो वाला थ्रेड या एक्टिविटी आपको बीच में नहीं चाहिए उतने एक्टिविटी को आप स्टॉप कर सकते हो, ब्लॉक करके सस्पेंड कर सकते हो। अगर मुझे ग्रामेटिकल मिस्टेक बीच में नहीं चाहिए तो हम क्या करते हैं, जब कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो उसमें से उसको जैसे टिक करते हैं तो उसके बाद वो हमेशा ग्रामेटिकल मिस्टेक दिखाता है। अनटिक अगर कर दिया, अनइंस्टॉल अगर कर दिया वो पर्टिकुलर एक्टिविटी के, तो वो वाला ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक नहीं करेगा। मतलब प्रोसेस का एग्जीक्यूशन चलेगा लेकिन वो वाला जो थ्रेड है वो ब्लॉक रहेगा। नेक्स्ट, ये डायग्राम में ये आपको बुक में नहीं है, सिलेबस में, फिर भी बताती हूँ मैं। आरपीसी मतलब रिमोट प्रोसीजर कॉल। रिमोट किसी प्रोसीजर से अगर कॉल आया तो रिक्वेस्ट जब आता है तो उसके बाद वो सर्वर के पास जाता है और सर्वर के पास जब तक उसका कंट्रोल है तब तक बीच में उस थ्रेड को स्टॉप रहता है और फिर से जैसे ही सर्वर का कंट्रोल आ जाए तो उसका एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाता है। जो ग्रीन लाइन है वो रनिंग स्टेट है और जो बीच में क्रॉस लाइन दिए उसका मतलब क्या, उतनी देर तक वो वेटिंग स्टेट में है। पहले रनिंग था आया तो वो बीच में स्टॉप हुआ, उसके कंट्रोल भेजा। रिमोट प्रोसीजर कॉल हमेशा सर्वर से आता है तो उसके पास कंट्रोल भेजा, सर्वर का एक्टिविटी स्टार्ट हुआ। सर्वर का एक्टिविटी कंप्लीट होने के बाद फिर से सर्वर ने स्टॉप किया और एक्चुअल प्रोसेस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो गया। नेक्स्ट नेक्स्ट, आरपीसी नहीं है आपको और सर्वर भी नहीं है, उसके बारे में ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है और उसके स्टेट भी नहीं है थ्रेड्स के। नेक्स्ट नेक्स्ट, हाँ अभी देखो, जैसे थ्रेड के दो अप्रोचेस होते सिस्टम। अभी आपको मैंने थ्रेड के दो अप्रोचेस बताए थे, सिंगल थ्रेडेड एंड मल्टी थ्रेडिंग। तो वैसे यूजर लेवल कुछ थ्रेड होते हैं और कुछ कर्नल लेवल थ्रेड होते हैं। जो यूजर थ्रेड क्रिएट कर सकते हैं, जो यूजर के पास जिसका एक्सेस होता है उसे कहते हैं यूजर लेवल वाले थ्रेड, और जो यूजर क्रिएट नहीं कर पाते, जिसको सिर्फ कर्नल ही क्रिएट करता है, ओएस क्रिएट करता है और जिसके पास वो उसका एक्सेस होता है उसे कहते हैं कर्नल लेवल थ्रेड। ओके नेक्स्ट, तो यूजर लेवल थ्रेड का मतलब क्या रहता है, थ्रेड मैनेजमेंट इज डन बाय द एप्लीकेशन, कर्नल इज नॉट अवेयर ऑफ द एग्जिस्टेंस ऑफ दिस थ्रेड। यहाँ पे थ्रेड मैनेजमेंट कौन करता है, एप्लीकेशन मतलब यूजर, यूजर करता है पूरा। और यहाँ पे यूजर लेवल स्पेस पे ये वाला थ्रेड रन होता है और कर्नल को उसके बारे में पता भी नहीं रहता है कि कौन सा थ्रेड है और यूजर ने कौन सा क्रिएट किया है। और दूसरा रहता है नेक्स्ट नेक्स्ट, अभी देखो एडवांटेज क्या है यूजर लेवल के, थ्रेड स्विचिंग डज नॉट रिक्वायर कर्नल मोड, शेड्यूलिंग कैन बी एप्लीकेशन स्पेसिफिक एंड यूजर लेवल थ्रेड कैन रन ऑन एनी ओएस। तो यूजर लेवल थ्रेड जो है वो किसी भी ओएस पे रन होते हैं, शेड्यूलिंग भी हो सकता है एंड थ्रेड स्विचिंग जो है उसके लिए कर्नल मोड की कोई जरूरत, कर्नल मोड के प्रिविलेजेस की कोई जरूरत नहीं होती है। तो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ यूजर लेवल थ्रेड। नेक्स्ट एंड डिसएडवांटेज इज दैट इन अ टिपिकल ओएस मेनी सिस्टम कॉल्स आर ब्लॉकिंग। और कभी क्या रहता है कि जो ओएस है उसमें बहुत सारे सिस्टम कॉल्स ब्लॉक रहते हैं और जिसकी रिजल्ट जो यूजर लेवल थ्रेड है वो जब भी सिस्टम कॉल एग्जीक्यूट अ सिस्टम कॉल, नॉट ओनली इज दैट थ्रेड ब्लॉक बट ऑल ऑफ द थ्रेड विद इन द प्रोसेस आर ब्लॉक। तो इसका मतलब क्या रहता है कि व्हेन अ यूजर लेवल थ्रेड एग्जीक्यूट होता है कोई सिस्टम कॉल, तो नॉट ओनली इज दैट द थ्रेड इज ब्लॉक बट ऑल ऑफ द थ्रेड विद इन द प्रोसेस और विद इन द प्रोसेस आर ब्लॉक। ओके,
तो इसका मतलब क्या रहता है कि बाकी वाले सारे प्रोसेसेस उसमें ब्लॉक हो सकते हैं। इन यूजर लेवल थ्रेड स्ट्रेटेजी मल्टी थ्रेडिंग यूजर लेवल और कर्नल लेवल नेक्स्ट वाला टॉपिक बताती हूँ मैं आपको। नेक्स्ट अभी देखो यूजर लेवल थ्रेड के बहुत सारे डिसएडवांटेज है कि ब्लॉकिंग सिस्टम कॉल इनटू नॉन ब्लॉकिंग सिस्टम कॉल। जब कोई भी ब्लॉकिंग सिस्टम कॉल है और उसको कॉल करना चाहता है यूजर लेवल थ्रेड तो वो नहीं कर पाता है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम से अगर उसको कॉल करेंगे तो वो इजिली उसको कॉल कर सकता है। आई थिंक मुझे लगता है अभी हम ये वाला जो कॉन्सेप्ट है यूजर लेवल थ्रेड एंड मल्टी लेवल सॉरी कर्नल लेवल थ्रेड विजिबल नहीं है स्क्रीन सपना, ठीक है उसको नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। फिर यूजर लेवल थ्रेड और कर्नल लेवल थ्रेड वाला जो पार्ट है जहाँ से आज टॉक किया है वही से मैं कल वाले लेक्चर में स्टार्ट करूंगी। स्क्रीन नहीं दिख रहा है, हेलो हेलो ठीक है कल के लेक्चर में आगे वाला पार्ट कंटिन्यू करती हूँ फिर। थोड़ा सा और पार्ट बाकी है हमारा। ठीक है आज के जितने पॉइंट्स बताए वो समझ में आ रहे हैं क्या आप लोगों को? कल अगर लेक्चर नहीं होता है ना एक्चुअली कल थर्ड ईयर का आईपीआर प्रोजेक्ट का ओरल है प्रैक्टिकल है तो मॉर्निंग में पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन देखते हैं दोपहर को अगर टाइम उनका ओरल होने के बाद प्रैक्टिकल एग्जाम होने के बाद टाइम मिला तो दोपहर को लेक्चर लेंगे। ऑल स्टाफ्स आर बिजी इन प्रैक्टिकल एग्जाम। क्या क्वेश्चन है शंतनु? हेलो क्या क्वेश्चन है? मैम मेंटर्स के हाँ मेंटर्स आपके जो प्रोजेक्ट गाइड्स और मेंटर जो है ना वो अभी अभी तो अलोकेट नहीं होंगे। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि कॉलेज लेवल इंस्टीट्यूट लेवल और एमएसबीटी लेवल एग्जाम्स स्टार्ट हो चुके हैं, प्रैक्टिकल चल रहे हैं 25 से उनके थेरी एग्जाम चलने वाले हैं। तो थेरी एग्जाम जो इंस्टीट्यूट लेवल के वो 4 अक्टूबर तक है और 5 अक्टूबर से उनके एमएसबीटी वाले पेपर स्टार्ट होने वाले। तो आप 15 अक्टूबर तक वेट करो, 15 अक्टूबर के पास जब वो सारे फैकल्टीज सभी उनके काम कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं मेंटर्स आपको क्या कौन अलोकेट किया है बीच में अगर कंप्लीट हुआ तो बीच में मैं आपके ग्रुप पे डाल दूंगी कि आपके मेंटर्स कौन रहेंगे। ठीक है मैं अटेंडेंस भी आज आपके ग्रुप पे डालती हूँ, मैंने अभी तक फॉर्म क्रिएट नहीं किया अटेंडेंस का, ग्रुप पे डाल दूंगी मैं अटेंडेंस, आप लोग फिल कर देना। ओके सभी को आज का लेक्चर समझ में आया था? यस मैम। ओके थैंक यू।